हेलो, तो कैसे हैं मेरे सभी प्यारे बच्चे। बेटा आज हम पढ़ेंगे कि इंग्लिश लेटर क्यू कब साइलेंट होता है। अच्छा, सबसे पहले बताइए कि क्यू का साउंड क्या है। जी हाँ, क्यू का साउंड है आधा क, और क्यू हमेशा यू के साथ आता है, क्यू यू, और इसका साउंड क्या है, क्वा। ठीक है बेटा, अब हमें एक चीज़ और जानकर हैरानी होगी कि क्यू कहीं साइलेंट होता ही नहीं है। बस दो मात्र ऐसे वर्ड्स हैं जहां पर क्यू साइलेंट होता है, तो वो वर्ड्स देख लेते हैं जल्दी से। तो उसका पहला वर्ड है RACQUET, क्यों? रैकेट नहीं है ये है रैकेट। क्या है ये? रैकेट। और सेकंड वन इसका जो वर्ड है वो है LACQUER, तो ये क्या है? लेकर। ये लैक्वर ना होगी, ये है लेकर, और लेकर का मतलब क्या होता है? रोगन लगाना। तो ये थे हमारे दो वर्ड्स जिसमें बस क्यू साइलेंट होता है। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। बाय।